नमस्कार फ्रेंड्स, वेलनेस में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो है खाने के जस्ट बाद जिनको डकारें शुरू हो जाती हैं, बेल्चिंग शुरू हो जाती है और गले में जलन शुरू हो जाती है, बर्निंग इन थ्रोट। ठीक है, इसका ट्रीटमेंट आप कैसे करेंगे उसको मैं बताती हूँ। आपने ट्रीटमेंट करना है, ये हमारी राइट रिंग फिंगर, ठीक है, इस पे आप ट्रीटमेंट करेंगे। ट्रीटमेंट मैं बताती हूँ आप क्या करेंगे। जो ये देखिए, ये हमारी राइट रिंग फिंगर है। आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक आपने 5 डिवीजन करनी है, ठीक है। एक दो, पहले 2 कॉर्नर पे, पहले एक सेंटर में लगा लिया, लगाना नहीं है यानी इमेजिन करना है, या एक बार आप डॉट लगाकर देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे लगाई डॉट सेंटर में, एक इधर लगा दी और एक इधर लगा दी। उसके बीच जो 2 बराबर गैप में, इसमें एक आ जाएगा और इसमें आ जाएगा, ठीक है। और इसी तरह बैक साइड पे जॉइंट पे करना है, ठीक। आपने ट्रीटमेंट क्या करना है, आपने यहाँ पे एक सेंटर में ट्रीटमेंट करना है और एक साइड पे और इधर साइड पे और बैक साइड सेंटर में। ट्रीटमेंट बताती हूँ क्या है। जो हमने फ्रंट पे करना है ट्रीटमेंट, वो हमने 2 वाइट विजिबल और एक येलो विजिबल करेंगे, यानी 2 येलो स्किन को टच करेंगे और एक वाइट स्किन को टच करेगा। जो वाइट स्किन को टच करेगा वो येलो विजिबल हो जाएगा, जो येलो स्किन को टच करेंगे वो वाइट विजिबल हो जाएंगे, ठीक है। आपने, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने कौन सा मैग्नेट किस साइड करना है, ठीक है। सेंटर में तो आ गया वाइट विजिबल, ठीक है। उसके बाद जो येलो विजिबल है वो आप करेंगे फिंगर साइड। ये देखिए, ये हमारी राइट रिंग फिंगर ली आपने। हमने क्या करा, ये देखिए, ठीक है। आपने वाइट सेंटर में रखा, येलो फिंगर साइड करा, ठीक है, फिंगर साइड करा येलो, और वाइट जो दूसरा है वो थंब साइड करा। फिंगर तो इधर भी है लेकिन इधर थंब है, ठीक है। वाइट करा थंब साइड, येलो करा फिंगर साइड, बीच में तो वाइट आएगा ही, ठीक है। ये देखिए, येलो वाइट वाइट, ओके। अब हमने बैक साइड जो लगाना है यहाँ सेंटर पे लगाना है, ठीक है। आपने यहाँ पे येलो विजिबल करना है, ये देखिए, ठीक है। आपने यहाँ सेंटर में येलो विजिबल कर दिया। ये ट्रीटमेंट क्या है, राइट रिंग फिंगर, वात जॉइंट, 0 टोन 9 सीरेट, यानी ये 0 टोन यानी वाइट आ गया, 9 सीरेट यानी येलो आ गया, ठीक है। उसके बाद 3 सीरेट 4 टोन, 3 हमारा ये सीरेट यानी येलो, वाइट आ गया टोन यानी 4 टोन, ठीक है। ट्रीटमेंट समझ आ गया। राइट रिंग फिंगर, वात जॉइंट, 0 टोन 9 सीरेट, 3 सीडेट 4 टोन, ओके। तो फ्रेंड्स, ये आप करके देखिएगा, इससे आपकी जो बर्निंग सेंसेशन है वो भी ख़त्म हो जाएगी, जो बेल्चिंग है, डकार आते हैं, वो भी बंद हो जाएंगे। आप इसको रेगुलर करिएगा। जिनको लॉन्ग टाइम से प्रॉब्लम है वो डेली रात को करिएगा और सुबह उतार दो। और आप कमेंट करके बता भी सकते हैं कि आपको नेक्स्ट किस टॉपिक पे ट्रीटमेंट चाहिए। और हम लोग ऑनलाइन टीचिंग भी करते हैं, ऑफलाइन भी करते हैं। हम सेमेस्टर, जैसे फर्स्ट सेमेस्टर की एडमिशन स्टार्ट हैं। अगर आपने एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं 8076015959, रोज़ी मेहता। तो फ्रेंड्स, आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके एडमिशन ले सकते हैं
और अपना और अपने समाज का भला कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।